दोस्तों, मिलते हैं आज 15वें व्लॉग में। आज एक और अच्छी बात के साथ। जैसे आप रोज़ मेरी वीडियो से कुछ नया सीखते हैं, मेरा एग्ज़ाम था और मैं बहुत ज़ोरों शोरों से अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा था। कुछ भी मैंने बाकी नहीं रखा था, सब कुछ पढ़ डाला था और रात दिन सुबह शाम मैं हर वक्त पढ़ाई करता था। फिर आखिरकार वो दिन आ गया जिस दिन मेरा एग्ज़ाम था। मैं तैयार होकर स्कूल गया और मैंने बहुत अच्छे से एग्ज़ाम दिया और बहुत अच्छा लग रहा था। अचानक से मुझे छींक आ गई, तो मेरे दोस्तों ने मुझे मुड़ कर देखा और वो हंसने लगे। मैंने अपने दोस्तों को बताया कि छींक आने पर हंसना नहीं चाहिए, क्योंकि जिससे छींक आएगी वो कहेगा अल्हम्दुलिल्लाह और जो सुनेंगे वो कहेंगे यरहमुकल्लाह। मेरे दोस्तों ने इसे सीखा और बहुत खुश हुए। अब वो किसी पर हंसते नहीं हैं और वो सोचते हैं कि जो है। और आप बताइए कमेंट करके कि मैं अगली वीडियो किस टॉपिक पर बनाऊँ।